हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगी ड्राई स्किन फेस पैक। इसके लिए एक बोल में 1 चम्मच मलाई, 1 चम्मच बेसन, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करके मिक्स कर लेंगे। फिर इसे फेस पर अप्लाई करेंगे। 10 से 15 मिनट बाद फेस को वॉश कर लेंगे। मलाई में बेसन और हल्दी मिलाकर लगाने से स्किन पर ग्लो आता है। ये ड्राई स्किन को रिपेयर करने में हेल्प करता है। मलाई स्किन को नेचुरल मॉइस्चर देता है।